अपनी न्यू कार देखने मैं शोरूम पहुंच जाता हूं, पर यहाँ के पता चलता है कि संडे को शोरूम बंद रहता है। सिक्योरिटी वाली भैया से रिक्वेस्ट करके मैं अपनी कार देखने आता हूं। यहाँ पहुंचने के बाद मैं अपनी कार का न्यू इंजन को देखता हूँ कि सब ओके है या नहीं है। मौसम खराब होने की वजह से मैं वहाँ से जल्दी निकल जाता हूँ। उसके बाद गाय जी को बिस्किट खिलाने के बाद मैं आगे बढ़ जाता हूँ। आप देख सकते हो मेरे दोनों बाइक दुल खाते हुए पड़े हुए हैं। उसके थोड़ी देर बाद रात हो जाता है तो मैं एक फ्लावर के शॉप पे जाता हूँ। न्यू कार आ रही तो न्यू दुल्हन के जैसे उसको हार पहनाना भी तो जरूरी है। तो हार तो मैंने कुछ इस तरीके से 6,000 रुपए का ऑर्डर कर दिया। यहाँ पे रोज तो बहुत बिक रहे थे, पता नहीं रेड रोज का रोज लोग करते क्या है, कमेंट में बताना रोज का क्या करते हैं। उसके बाद मैं कॉफी हाउस का डोसा खाने आ जाता हूँ। आज है 14 अप्रैल जो मेरे बर्थडे का डेट है और आज ही भीमराव अम्बेडकर जयंती भी है, तो बहुत अच्छी बात। दोपहर 4 बजे मेरी गाड़ी की डिलीवरी है, तो आप सभी को पहुंचना है वहाँ पे। इस व्लॉग को यहाँ पे यहीं पे एंड करेंगे हम। 4 बजे याद रखना भूलना मत।